जीवन में अगर कुछ करना है ना तो बहरे बन जाओ, सुनो मत बस। जब आप सफल हो जाओगे तो वही कहीं हमने बोला था ना ये दुनिया की रीति है, इससे घबरा के रुक गए तो सब खत्म हो जाएगा। आगे बढ़ो, काम करो, मेहनत करो, भगवान का साथ भरोसा रख के करते चलो, सफलता भी मिलेगी और भगवान भी मिलेंगे। और मेरे सखा श्री कृष्ण को पता होना चाहिए कि उनका दोस्त सही काम कर रहा है, बाकी वो देख लेंगे। बाकी वो देख ले, बाकी